નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આજે આપણે ધોરણ આઠ વિષય છે હિન્દી તેમાં પેલા સેમેસ્ટર માં પાઠ બીજો આ પાઠ નું નામ છે ઈદગાહ આ પાઠના ગલા સ્વાથી પોથીના પ્રશ્નો અને તેમના જવાબો નું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો

તો ચાલો શરૂ કરીએ ધોરણ આઠ વિષય છે હિન્દી તેમાં ગલા પોથીમાં પાઠ બીજો આ પાઠનું નામ છે ઈદગાહ પેલો પ્રશ્ન નિમ્નલિખિત પ્રત્યેક પ્રશ્ન કે ઉત્તર કે લઈએ દિયે ગયે વિકલ્પો મેં સે સહી વિકલ્પ ચુનકર કર ક્રમ અક્ષર પ્રશ્ન કે સામે દિયે ગયે બોક્સ મેં લીખીએ પેલી ખાલી જગ્યામાં ખાલી જગ્યા હે અમીના કા પોતા હે તો જવાબ માવશે ઓપ્શન બી હામિદ અમીના કા પોતા હે બીજું अमीना अपने को क्या समझती है भाग्यहीन त्यार देख कर कोई क्या नहीं देगा दुआई चौथो प्रश्न हामिद को किसने साथी बनाया तो जवाब में ऑप्शन सी महमूद ने पांचवा प्रश्न ईद की नमाज पढ़ने की जगह को क्या कहते है ईदगाह प्रश्न नंबर कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए पहले खाली जगह रमजान, बीजा ईद तीजा मा कुबेर, चौथा मैं अम्मा छठा छाटा प्रश्न नंबर सही चुनकर विधानों को पूर्ण कीजिए गाँव में बड़ी हलचल थी क्योंकि लोग ईदगाह जाने की तैयारियां कर रहे थे बीच चिमटे का दाम सुनकर हामिद का दिल बैठ गया क्योंकि उसके पास केवल तीन पैसे ही थे तीजो प्रश्न दूसरे लड़के भी चिमटा खरीदना चाहते थे क्योंकि हामिद के चिमटे ने सबको मोहित कर लिया था चौथा प्रश्न अमीना का क्रोध स्नेह में बदल गया क्योंकि उसने हामिद में त्याग सद्भाव और विवेक जैसा गुण देखे त्यार प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए पहला प्रश्न रोजे के दिन मुसलमान क्या करते हैं जवाब सूर्योदय से सूर्यास्त तक कुछ भी न खाने पीने को अर्थात उपवास को रोजा कहते हैं। रोजा मुसलमानों का एक मजहबी कर्ज है प्रश्न रमजान ईद के दिन मुसलमान क्या कहा जाते हैं? रमजान ईद के दिन मुसलमान नमाज पढ़ने के लिए ईदगाह जाते हैं। त्रीजो प्रश्न महमूद और मोहसिन ने कौन से खिलौने खरीदे महमूद ने खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला सिपाही और मोहसिन ने झुकी हुई कमर पर मशक रखे हुआ खरीदा चौथा तो प्रश्न हामिद का चिमटा कौन कौन से काम कर सकता था हामिद का चिमटा बंदूक फकीरों का चिमटे और मंजिरे का, का काम कर सकता था पांचवा प्रश्न दुकाने में कौन कौन से खिलौने मिल रहे थे दुकानों में सिपाही गुजरिया राजा वकील भिस्ती आदि मिट्टी के खिलौने मिल रहे थे त्यार प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए पहला प्रश्न हामिद चरखे पर क्यों नहीं बैठा जवाब हामिद जरा सा चक्कर खाने के लिए अपने तीन पैसों में से एक पैसा खर्च करना नहीं चाहता था इस प्रकार पैसों की कमी के कारण चरखे पर नहीं बैठा बीजो प्रश्न हामिद ज्यादा मिठाई खाना उचित क्यों नहीं मानता जवाब हामिद के अनुसार ज्यादा मिठाई खाना उचित नहीं क्योंकि उससे मुंह सड़ता है कोड़े का कोड़े निकलते हैं। जबान हो जबान चटोरी चटोरी हो हो जाती है त्रिजो प्रश्न बड़ों की दुआओं के बारे में हामिद क्या मानता है जवाब हामिद मानता है कि अच्छा काम करने पर बड़े लोग दुआ देते हैं बड़ों की दुआएं स्थिति अल्लाह के दरबार में पहुंचती हैं और तुरंत सुनी जाती है। चौथो प्रश्न अमीना ने अपनी छाती क्यों पीट ली जवाब अमीना ने अपनी छाती पीट ली क्योंकि हामिद ने सुबह से कुछ खाया पिया नहीं था मेले में खाने पीने की कोई चीज न लेकर वह लोहे का चिमटा खरीद लाया था प्रश्न नंबर छह निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहला प्रश्न बूढ़ी अमीना इत को क्यों कोस रही थी जवाब बुटी अमीना बहुत दुखी थी एक ही वर्ष में उसका जवान बेटा और बहू दोनों चल बसे थे अब सिर्फ छोटा पोता हामिद ही बचा था हामिद के पास न छे थे न ढंग के कपड़े इत के दिन भी अमीना के घर अनाज का दाना नहीं था धन के नाम पर उसके बटुए में पांच पैसे और हामिद के पास तीन पैसे था बीचो प्रश्न हामिद मेले में जाने लगा तो अमीना उसके लिए क्यों चिंतित थी जवाब गांव के दूसरे लड़के अपने अपने बाप के साथ मेले में जा रहे थे हामिद के तो माँ बाप मर चुके थे अमीना उसे अकेले कैसे भेज थी उसे डर था कि कहीं भीड़ में हामिद खो न जाए इनको उसका सफर था और हामिद के पाव में जूते भी नहीं थे अमीना को लगा कि हमें जाएगा तो उसके पाओ में छाले पड़ जाएगी उसकी जेब में केवल तीन पैसे थे त्रीजो तो प्रश्न ईदगाह में मार्ग का वर्णन कीजिए गांव से निकलकर लोग ईदगाह की ओर जा रहे थे कभी सब बच्चे दौड़कर आगे निकल जाते फिर किसी पेड़ के नीचे खड़े होकर साथ वालों का इंतजार करते थे ईदगाह जाने के मार्ग में बड़ी बड़ी इमारतें थी अदालत कॉलेज कलाकार आदि उसी रास्ते पर थे हलवाइयों की दुकानें खूब सजी हुई थी एक एक-एक दुकान पर ढेरों प्रश्न चिमटा खरीदने के लिए हामिद कौन से कारण बताता है जवाब हामिद ने बड़े गर्व के साथ अपने साथियों को बताया कि चिमटा बड़ा खिलौना है उसे कंधे पर रखे तो यह बंदूक हो जाएगा हाथ में लेने पर फकीरों का चिमटा हो जाएगा चिमटे से मंजीरे का काम भी लिया जा सकता मैं यदि वह एक चिमटा जमा दे तो सभी चिमटे की जान निकल जाए। उस चिमटा उस तो बहादुर शेर है इस प्रकार चिमटा खरीदने के लिए हामिद ने इसे कारण बताया पांचवा प्रश्न हामिद के हाथ में चिमटा रख देख कर अमीना पर क्या प्रतिक्रिया हुई हामिद के हाथ में चिमटा देखकर अमीना चौक उठी उसकी समझ में नहीं आया कि इतने बड़े मेले में हामिद को और कोई चीज नहीं मिली जो यह चिमटा उठा लाया उसे बड़ा दुख हुआ उसने सोचा कि यह कितना बेसमस लड़का है दोपहर दोपहर होने आई और इसने न कुछ खाया न पिया इस प्रकार हामिद को चिमटा लाया देखकर अमीना को बहुत दुख हुआ हुआ छठो प्रश्न बुटी अम्मा का क्रोध स्नेह में क्यों बदल गया हामिद के चिमटा लाने पर अम्मा को दुख हुआ उसे हामिद की ना समझी पर क्रोध भी आया हामिद ने दादी से कहा कि रोटियां पकाते समय तुम्हारी उंगलियां जल जाती थी इसलिए मैं चिमटा लाया हूँ यह सुनकर बुटी अम्मा का क्रोध स्नेह में बदल गया अमित के त्याग विवेक पर वहन्य छावर हो गई। ત્યાર પછી 7મો પ્રશ્ન. આપ ચિમ્ટે કે પ્રયોગ કે તરા રૂમાલ કે વિવિધ પ્રયોગ બતાઈએ. રૂમાલ કા પ્રયોગ હાથ મો ઓર પસીના પોચને મેં કિયા જાતા હૈ. ઉસકે અન્ય ઉપયોગ ભી હૈ. જેસે તેજ ધૂપ મેં ઉસે સિર પર બાંન સકતે હૈ. હલકી બારિશ મેં ભી વહ કુછ હદ تک સિર કો ભીગને સે બચા સકતા હૈ. रुमाल से जादू के कुछ प्रयोग भी किए जाते हैं आठवा प्रश्न इस कहानी का शीर्षक ईदगाह क्यों रखा गया है इसके अलावा आप कौन सा शीर्षक देना चाहेंगे ईद की नमाज पढ़ने के लिए गांव के लोग ईदगाह जाने की तैयारी करते हैं। ईदगाह जाने का सबसे अधिक उत्साह लड़क उत्साह लड़कों में है ईदगाह में नमाजिया का फातृभाव देखते ही बनता है नमाज के बाद लड़के ईदगाह के मेले में जाते अलावा क्यों आपी है ईदगाह तो के तो के मेले में शीर्षक देंगे प्रश्न नंबर निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए पेलु दिल कचोटना तो तेनो अर्थ थसे। दिल में दुख होना वाक्य बेटे की बुरी हालत देखकर माँ का दिल कचोट रहा है बीजू બેડા પાર લગાના તેનો અર્થ હશે સંકટ સે બચાના વાક્ય ભગવાન હી ગરીબો કા બેડા પાર લગાતા છે આંખ ઉઠા કરશે ઉપેક્ષા કરના અથવા તો બિલકુલ ન દેખના વાક્ય શેઠજી ને પુરાને નોકર કંખ ઉઠા દેખા ચોથું છે બલ બાકા ન હોના તેનો અર્થ હશે જરા ભી નુકસાન ન હોના वाक्य डाकुओं ने गोलियां चलाई थी पर किसी का बाल बाका न हुआ पांच मुझे रंग जमाना तेनो अर्थ से प्रभावित करना वाक्य देखते ही देखते सुरेश चतुर्वेदी ने अपने कविता पाठ से श्रोताओं पर रंग जमा लिया छठ मुझे माटी का चोला माटी में मिलना तेनो अर्थ से मर जाना नष्ट हो जाना वाक्य एक दिन मनुष्य का माटी का चोला माटी में मिल जाता है સાતમું છાતી પીટ લેના તેનો અર્થ થશે દુઃખ પ્રગટ કરના વાક્ય બેટા દિલ ચીર દિયા ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર આઠ નિમ્ન લિખિત શબ્દો કે સમાનાર્થી શબ્દ લીખીએ પેલું છે ઠંડા તો તેનો સમાન શબ્દ શીતલ તેવી જ રીતે ખુશ પ્રસન્ન દિન ગરીબ પ્રાચીન

त્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર 10 તુમ ભી হামিদ કી તરહ કિસી ના કિસી મેલે મે ગયે હોંગે વહા તુમને ક્યા ક્યા ખરીદા ઓર ક્યો તો ચાલો જોઈએ ડિસેમ્બર કે આખરી હફતે મે હમારે યહા સે કુત દુર્ભવાની મંદિર કે પાસ મેલા લગતા હે ઇસે ભવાની મેલા કહેતે હે પિછલી બાર મે ભી અપને મિત્રા કે સાથ ઇસ મેલે મે ગયા થા મેલે મે તરહ તરહ કી ચીજો કે દુકાને થી समझ में नहीं आ रहा था कि क्या लो क्या न लो मेरे पास ज्यादा रुपये नहीं थे इसलिए सोचा कि जरूरत की चीजें ही लो मेरे पास लिखने के लिए अच्छा पेन नहीं था मैंने एक पेन खरीदा ठंडी के दिनों में दादाजी के कानों में ठंडी हवा लगती थी उनके लिए मैंने गुलूबंद खरीदा छोटी बहन के लिए गुड़िया खरीदी शाम को हम घर लौटे गुलबंद पाकर दादाजी खुश हुए